ये गाय और उसका बच्चा दोनों मिलकर लकड़ी को काटते हैं और अपनी पीठ पर रखकर ले आते हैं। फिर एक पेड़ पर ट्री हाउस बनाने लगते हैं और धीरे धीरे ट्री हाउस बन जाता है और गाय और उसका बच्चा उसी में बैठकर मजे से गन्ने का जूस पीते हैं और सो जाते हैं। एक दिन गाय बहुत दूर गन्ने को लेने जाती है, तभी ये हरामी बंदरों की गैंग आती है और ट्री हाउस को तोड़कर नष्ट कर देती है। गाय का बच्चा ये सब देखकर बहुत रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।